आप देख रहे हैं न्यूज़ वन इंडिया, निष्पक्ष खबर। सीतापुर में अविश्वास प्रस्ताव के बाद हो रहे परसंडी ब्लॉक प्रमुखी चुनाव में लहरपुर से भाजपा विधायक सुनील वर्मा विपक्षी प्रत्याशी के पति से उलझते नजर आए। इस दौरान विधायक प्रत्याशी के पति पर जमकर गरजे। अपने विधायक के शह पाकर भाजपा से महिला प्रत्याशी के पति तो एक कदम आगे निकलते हुए विपक्षी के साथ धक्का मुक्की करते हुए नजर आए। दरअसल पूर्व में ब्लॉक प्रमुख मालती सिंह के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव के चलते भाजपा उम्मीदवार वंदना सिंह व पूर्व ब्लॉक प्रमुख रंभा सिंह उम्मीदवार हैं, जिसके चलते ही 9 मार्च को मतदान चल रहा था। इसी बीच दोनों पक्षों के बीच तू मैं शुरू हो गई, जिसमें विधायक सुनील वर्मा भी कूद पड़े। ये सारा मामला पुलिस की मौजूदगी में हुआ। पूरा मामला परसंडी ब्लॉक के सामने का है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले वीडियो देखने के बाद बेल आइकन प्रेस करें और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें।